एक घने जंगल में एक बड़ा हाथी रहता था। वो बहुत ताकतवर था और अपनी ताकत पर घमंड करता था। वो छोटे छोटे जानवरों को देखकर हंसता और कहता, तुम लोग मेरे सामने कुछ भी नहीं हो। एक दिन बारिश के मौसम में हाथी कीचड़ में फंस गया। उसने बहुत कोशिश की बाहर निकलने की, पर नहीं निकल पाया। तभी कुछ छोटे छोटे चींटियां और खरगोश आए। उन्होंने मिलकर लकड़ी और पत्ते लाकर रास्ता बनाया। धीरे धीरे हाथी बाहर निकल आया। वो बहुत शर्मिंदा हुआ और बोला, आज तुम छोटे जानवरों ने मुझे सिखाया कि किसी को छोटा नहीं समझना चाहिए। वीडियो अच्छा लगा तो 1 लाइक और सब्सक्राइब कर दें।